तो भैया इधर पहुंच गए राम जी। तो इधर जैसे ही राम को आज्ञा दी कि राम खड़े हो जाओ, राम खड़े हुए और राम ने धनुष को पकड़ लियो। खड़े हैं। ताली तो बजाई दे। और क्या फिर पता नहीं कब झुका धनुष, आवाज आई एक कानों में, फिर पता नहीं कब झुका धनुष, आवाज आई एक कानों में। फिर पता नहीं कब झुका धनुष, आवाज आई एक कानों में। और इसी बीच में जय सिंह चाचा जी और उनके घर की मतलब उनके घर